અંબાજી બંધ નું એલાન આપ્યું મોટી સંખ્યામાં પીડિત દુકાનદારો દાતા પ્રાંત કચેરી પહોંચ્યા અને પ્રાંત અધિકારીને આવેદનપત્ર આપીને દબાણ દૂર કરતા પહેલા વૈકલ્પિક વ્યવસ્થા કરવાની માંગ કરી હતી देखिए अभी क्या है पचास साल का ये पूरा अंबाजी मंदिर के कॉरिडोर का प्रोजेक्ट है जितना कंस्ट्रक्शन सभी टेंडर निकला हुआ है उनको ऑलरेडी हमने दबाने के नोटिस दिए हटवाया था छः सात महीने पहले उसके आगे अभी कोई दबा नया प्रकरण अटवाने का कोई वही तर, तर, तरफ से कुछ अभी रिसेंटली कुछ होगा ही नहीं और दो तीन सर्वे नंबर कलेक्टर सर में नया यहाँ मामलेदार जानता मंदिर का वह हम चारों का एक मीटिंग तीन दिन पहले अंबाजी मंदिर में ठीक है अभी नया कुछ दबा हटवाने का कोई भी प्रकरण चालू है ही नहीं बता दी सिक्सटी है ना आपको 267 दबान है टोटल नोटिस टोटल नोटिस टू सिक्सटी सेवन कलम कलम सिक्सटी वन कलम के अंदर अंतर्गत दिए थे वो कलम के अंतर्गत आपको दबा हटवा नहीं सकते कलम ही अलग है जिसके पास सनद है जिसके पास नहीं है उसके प्रकरण चालू था जिसके पास रजो मतलब डॉक्यूमेंट्स थे वो ले लिया उसमें किसी का दिक्कत हुआ ही नहीं दबान रिमूवल का अभी प्रोसेस चालू ही नहीं दबान जब रिमूव होगा आप कोई वकील होगा तो दो सौ दो नोटिस के बाद होगा पचास साल आने वाले पचास साल में उनको भी एक ही जगह पर रखना पड़ेगा उसका पूरा सर्वे चालू है तीन अलग अलग सर्वे नंबर मैं ड्यू टू तो एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन मैं सर्वे नंबर बोल नहीं सकती हूँ तीन अलग अलग सर्वे नंबर का कलेक्टर सर खुद इसको रिव्यू लिए थे तीन दिन पहले मैं भी था मामला भी था क्या है वो कौन सा सर्वे नंबर नक्की करेंगे तो कितने इनको पॉसिबिलिटी नज़दीक हो सकते हैं क्या अच्छे रहेगा अम्बाजी से ऐसे पूरा प्रकरण चालू है वो नक्की होगा पचास साल आने वाले पचास साल का डेवलपमेंट के लिए अभी के अभी नहीं अटवाएंगे ना कंस्ट्रक्शन होगा दस साल के बाद उसके लिए अभी थोड़ी अटवाएंगे लोगों को इसके वजह से कोई डरना नहीं है दबान का प्रोसीजर चालू नहीं है और आने वाले समय पर जितने भी कार्यक्रम होना चाहिए उसका फेस वन का हमने ऑलरेडी दबान हटवा दिया और लोगों को भी यही कहना कहना चाहूंगी अभी दबान का प्रोसीजर फुल फुलज में कुछ चालू है ही नहीं पूरा बिजनेस को हमने हटवाया वो मकान का सहायक का प्रोसीजर चालू है एंड देर विल बी जो भी हमारा डेवलपमेंट होगा सभी को लोगों को जो भी विकास मिलना चाहिए उसके साथ ही होगा और मकान सगाई भी मिलने वाले और आज ट्वेंटी फर्स्ट नवम्बर मुझे आवेदन आवे पत्र देने के लिए जी आ, लोकल पब्लिक आए थे लोगो को भी मैंने समझाया बिकॉज अभी ये फॉर्म का नोटिस तो किसी को हमने दबा हटवाने के लिए नोटिस तो किसी को सर्व नहीं किया है खाली जिसके पास सनदिडेंस है एविडेंस है वो रजू करने के लिए एक हियरिंग वगैरह रखी हुई थी बाकी इसके आगे कुछ दबांग का कोई भी प्रोसीजर हमारा चालू नहीं है एंड दिस इज ए क्लियर मैसेज फ्रॉम

આ લોકોની વૈકલ્પિક અને કાયમી જે માંગ છે એ માંગ અમે પૂરી કરી પછી જ આ લોકોના દબાણ તોડશું અને જે પચાસ વર્ષ નો વિઝન છે યાત્રાધામ અંબાજી વિકાસ બોર્ડ નો તે વિઝન માટે આ ઘર તૂટવાની જે પ્રક્રિયા છે તે થશે પણ એના પહેલા વૈકલ્પિક કાયમી પ્લોટ આપશે એના પછી આ લોકોના દબાણ તોડશે એવી એસડી મેડમે આજે અમને રૂબરૂ ખાતરી આપી છે અમારી એક જ માંગણી હતી કે આ લોકોને પ્લોટ મળે ન્યાય મળે પછી આ લોકોને તોડવામાં આવે બીજી અમારે કોઈ માંગ નથી આજે સંપૂર્ણ અંબાજી બંધ રહી અને એક હજાર થી વધુ સંખ્યામાં અમે આ લોકો ભેગા થઈ અને એ પણ આપી છે છે કે હાલ પર કોઈ તોડવામાં આવે ઠંડીનો મોસમ અમે બધા સાથે રહી અને જે નિકાલ કરશે એસડીએમ સાહેબ કલેક્ટર વેવડદાર સાહેબ શ્રી મામલતદાર સાહેબ શ્રી તમામ મળી અને એક થઈ અને પછી આ નિર્ણય લઈ અને વૈકલ્પિક વ્યવસ્થા જે કાયમી પ્લોટ છે એ આપ્યા પછી જ મકાનો તોડશે એવી પણ અમને ખાતરી આપી છે